Okay, so as you know that we are discussing NC systems, and in the last lecture we have studied what are the various components of NC system. So any one of you can answer what are the various components that we use in NC system? The components that we generally use in NC system. Can you, any one of you? What the things are required NC system को चलाने के लिए क्या क्या component हमारे पास थे जिनकी स्टडी हम लोगों ने की थी? कंट्रोल पैनल MCU था एक तो मशीन कंट्रोल यूनिट थी प्रोग्राम सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन सर्वो मैकेनिज्म हाँ सर्वो मैकेनिज्म जो कि कंट्रोलिंग के लिए होता है और आपको मशीन टूल जो कि फाइनली आप यूज करोगे ना दीज आर द सर्टेन एलिमेंट्स दैट वी जनरली यूज्ड इन एनसी सिस्टम्स एनी वन ऑफ यू कैन आंसर द क्वेश्चन व्हाई डू वी यूज बफर व्हाट इज द फंक्शन मेन फंक्शन ऑफ बफर इन एमसीयू मशीन कंट्रोल यूनिट में एमसीयू का क्या सॉरी बफर का क्या यूज है सौरभ यस सर कैन यू आंसर दिस क्वेश्चन हाँ सर अगर कहीं बाई चांस अगर टेप रीडर पर अगर कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं पढ़ पा रहा है सर इंटरेस्टिंग तो उसमें फिर जो बफर में सर पहले से जो ऑलरेडी सर इंस्ट्रक्शन पहुंच गया है सर उसके अकॉर्डिंग मशीन काम कर सकती है कंटिन्यूटी बनी रहेगी अदरवाइज मतलब अगर बाई चांस yes, मान लिया टेप रीडर जो रीड कर रहा है और टेप है उन दोनों की स्पीड में अगर मिसमैचिंग हो गई तो जो डेटा है पहले से प्रोग्राम या इंस्ट्रक्शन हम लोगों ने एक तरीके से बैकअप बना के रखा हुआ है ठीक है तो ये होगा yes. कि जो मशीनिंग होगी वो अच्छे से हो जाएगी और जो प्रोडक्ट बनेगा वो उस पर कोई डॉट्स वगैरह आपको नहीं दिखेंगे एकदम फिनिशिंग अच्छी रहेगी सो ये क्वेश्चन मैं एम्फसाइज इसलिए कर रहा हूँ इसको क्योंकि कई बार क्वेश्चन पूछा गया है आपके एग्जाम में अगर आप देखोगे ठीक है फंक्शन ऑफ बफर इन एमसीयू ठीक है मशीन कंट्रोल यूनिट चलिए सो इन टूडेज लेक्चर वी विल गोइंग टू डिस्कस द बेसिक क्लासिफिकेशन ऑफ एनसी सिस्टम So the classification of NC system is generally it is important why because whenever we are implementing NC system in any industry so it is required what are the various terms or what is our basic requirement so according to our requirement we will select what type of NC system that we have to use okay so depending upon the basic requirement of the industry so a number of we have classified NC system in a number of ways so obviously as if you are using one system another NC system so the cost will be a major parameter while differentiating two things so it is basically an important thing that we have to know which NC system will cover all our requirements okay so ye dekhna hai ki kaun sa NC system hamari requirement ko fulfill karega उसी के बेसिस पे वी विल बी यूजिंग दैट सिस्टम ओके बिकॉज समटाइम व्हेनेवर वी आर प्लानिंग अवर इंडस्ट्री बाय यूजिंग ए एनसी सिस्टम सो इट इज बेसिक रिक्वायरमेंट व्हाट इज योर बजट सो फाइनेंशियल हाउ मच मनी दैट यू वांट टू इंस्टॉल वांट टू जस्ट इंस्टॉल इन ए पर्टिकुलर मशीनरी सो अकॉर्डिंग टू दैट वी हैव क्लासिफाइड ब्रॉडली क्लासिफाइड एनसी सिस्टम इन सम बेसिक कैटेगरीज लाइक फोर पार्ट्स So first is on the basis of type of control system. What type of control we generally require in our NC system? So this requirement will be discussed. So on this on the basis of type of control system, we have two types of CAM NC system. One is open loop control NC system and closed loop control NC system. Okay. अगर CNC की बात करेंगे, तो बस यहाँ पे computer use हो जाएगा. So basically NC system we use. Two types of control system NC control system on the basis of the control type of control system we use two types of NC system one is open loop second is the closed loop we will discuss in detail somewhere because open loop means whenever something let you are manufacturing a particular product theek hai obviously you are manufacturing a component or so what happens whenever you have just set some dimensions you have set some parameters like it may be the dimensions of that component so what we think let you are producing a product and you will feed some raw material to that and finally you will get a product
सो कैन यू इमेजिन व्हाट विल बी द डायमेंशन ऑफ द फाइनल प्रोडक्ट. ओके, जो फाइनल प्रोडक्ट बनेगा उसकी डायमेंशन क्या है. इज इट इज दिस प्रोडक्ट हैव ऑल दोज पैरामीटर दैट वी वॉन्ट. क्या उसमें वो सारे पैरामीटर्स हैं जितनी डायमेंशन हमें चाहिए थी, क्या उतनी ही मिली है या उससे कम मिली है. मीन्स वी आर नॉट चेकिंग द फाइनल डायमेंशन. ये डायमेंशन नहीं चेक करेंगे हम. प्रोडक्ट बन गया, कैसा बनाया उससे मतलब नहीं है. हमने मशीन के अंदर प्रोडक्ट डाला, वो बन चुका है, हमने उसके अंदर टॉलरेंस वगैरह ये सारी चीजें कैलकुलेट नहीं की है. दैट इज ओपन लूप. क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम इज एन सिस्टम विद फीडबैक. इसमें फीडबैक भी रहेगा. ठीक है, फीडबैक का मतलब है जैसे मैंने आपसे बोला कि भाई मैं मान लिया थ्योरी ऑफ मशीन आपको पढ़ा रहा हूँ या कोई भी टीचर आपको कोई सब्जेक्ट पढ़ा रहा है. सो यू आर गिविंग ही इज टीचिंग ओनली. ठीक है, तो उसने मान लिया कि कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट स्टार्ट किया, आपको पढ़ाना स्टार्ट किया, पढ़ाने के बाद वो पूरा सब्जेक्ट खत्म हो गया, लेकिन उसकी तरफ से सब्जेक्ट फिनिश हुआ है. अब हो सकता है कि आपको वो समझ में आया नहीं आया. तो जब कोई भी पर्सन कोई पर्टिकुलर सब्जेक्ट को पढ़ा रहा है, आपको टीच कर रहा है, तो होगा क्या कि अगर उसके आउटपुट, जैसे मान लिया मैंने आज लेक्चर लिया तो मैं साथ के साथ आपसे पूछ लेता हूँ कि आज के लेक्चर में क्या चीजें समझ में नहीं आई. फीडबैक अगर आप तुरंत उस टाइम पे दे रहे हो तो दैट विल बी ए क्लोज लूप. ये इसलिए किया जाता है कि जो प्रोडक्ट हो उस प्रोडक्ट की एक्यूरेसी को इम्प्रूव करने के लिए हम जनरली यूज करते हैं. ठीक है, क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम और क्लोज लूप कंट्रोल एनसी सिस्टम वी यूज अ फीडबैक डिवाइसेस, व्हाइल इन ओपन लूप वी डजंट यूज एनी टाइप ऑफ फीडबैक डिवाइस. ओके, हैव योर बेसिक आइडिया. पता चल गया कि थोड़ा दोनों में होता क्या है, कौन नहीं होता है. चलिए, सो सेकेंड वन इज ऑन द बेसिस ऑफ द टाइप ऑफ मोशन कंट्रोल. व्हाट टाइप ऑफ मोशन यू वॉन्ट टू कंट्रोल इन बेसिक. ओके, सो देयर इज फर्स्ट इज पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम, एनसी कंट्रोल सिस्टम. सेकेंड इज स्ट्रेट लाइन एनसी कंट्रोल सिस्टम. थर्ड इज द कंटूरिंग एनसी सिस्टम. पॉइंट टू पॉइंट मीन्स वेन एवर यू आर मैन्युफैक्चरिंग प्रोडक्ट, दैट प्रोडक्ट रिक्वायर्स द कंट्रोल ऑफ टूल इन अ पॉइंट बेसिस. लाइक वेन एवर यू आर ड्रिलिंग अ होल, कोई भी एक प्लेट है एंड यू वॉन्ट टू जस्ट मेक सम होल्स एट फोर लोकेशन. देर आर फोर लोकेशन एंड यू वॉन्ट टू जस्ट प्रोड्यूस द ड्रिलिंग होल्स. सो लेट दीज आर दिस इज अ सिंपल प्लेट एंड यू वॉन्ट टू प्रोड्यूस होल्स ऑन दिस. सो वॉट यू वॉन्ट, यू विल जस्ट मूव योर कटिंग टूल ओवर दिस, दैट इज ड्रिल बिट, एंड यू विल मेक अ होल एट पॉइंट वन. देन यू विल लिफ्ट द टूल एंड देन अगेन मूव टू द पॉइंट टू एंड यू विल ड्रिल अनदर होल. आफ्टर ड्रिलिंग यू विल मूव टू द थर्ड पॉइंट एंड फाइनली एट द फोर्थ पॉइंट. सो वॉट यू आर डूइंग, यू आर जस्ट द कंट्रोल ऑफ द टूल इज फ्रॉम वन पॉइंट टू अनदर पॉइंट. यू आर नॉट कंट्रोलिंग द मोशन बिटवीन द टू पॉइंट्स. ओके, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर हम मैन्युफैक्चरिंग कर रहे हो, बीच में क्या हो रहा है आपको उससे मतलब नहीं है. सो दिस टाइप ऑफ मोशन इज कॉल्ड पॉइंट टू पॉइंट एनसी सिस्टम. स्ट्रेट कट, वेन एवर जस्ट यू आर गिविंग ए कट ऑन अ मेटल इन अ स्ट्रेट लाइन बेसिस. सो इफ यू आर कंसिडरिंग द स्लॉटर, स्लॉटर हो गया स्लॉटर, एंड देन सिंपल कटिंग, सिंपल स्ट्रेट लाइन कटिंग. सो वेन दिस स्ट्रेट लाइन मोशन इज ओवर देयर देन इट विल बी द स्ट्रेट कट एनसी सिस्टम. एंड थर्ड इज अ कंटूरिंग. कंटूरिंग मीन्स सम कर्व. वेन एवर यू आर प्रोड्यूसिंग यू आर जस्ट गिविंग सम कर्वेचर ऑन अ पर्टिकुलर प्रोडक्ट देन इट विल बी अ कंटूरिंग मोशन. लाइक दिस यू आर हैविंग सिंपल रेक्टेंगल एंड यू वॉन्ट टू गिव ए चैम्पर ऑन इट एट इट्स कॉर्नर. देन ऑब्वियसली योर टूल विल मूव ऑन some curvature, it will move at some circular path. So this will be what you know, it is contouring motion. Contouring motion means when you are controlling NC system is controlling the motion of the tool in a on a circular path. ठीक है, जब भी कोई circular path होगा, कोई particular curvature होगा, उस पर अगर कोई motion control हो रहा है, that will fall under contouring NC system. Okay, so there are three bases on the type of motion control. तो जैसे कभी कभी एनसी सिस्टम आप यूज करो ड्रिलिंग के लिए, तो आपको केवल पॉइंट से पॉइंट पे कंट्रोलिंग देखनी है कि आपका जो टूल है एक पॉइंट पे अपना ऑपरेशन परफॉर्म करेगा, देन इट विल मूव टू द नेक्स्ट पॉइंट. स्ट्रेट कट, योर पॉइंट योर टूल विल बी मूविंग फ्रॉम वन पॉइंट टू सॉरी वन लाइन टू अनदर लाइन एंड इट विल बी कंटिन्यूसली हैविंग मशीनिंग ओवर दैट सर्फेस. ठीक है, आपका साइड में हो गया एंड मिलिंग इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ एंड मिलिंग विद स्ट्रेट लाइन. इट इज ऑल्सो एन एग्जाम्पल ऑफ स्ट्रेट कट. एंड थर्ड वन इज द कंट्रोलिंग, वेन एवर यू आर प्रोड्यूसिंग you are just generating a curvature surface on a particular product and it will fall under contouring NC system.
थर्ड वन इज ऑन द बेसिस ऑफ नंबर ऑफ एक्सेस, हाउ मेनी एक्सेस कंट्रोल यू आर गिविंग. ठीक है, सो बेस्ड ऑन द नंबर ऑफ एक्सेस देर आर टू एक्सेस एनसी सिस्टम, थ्री एक्सेस एनसी सिस्टम, फोर एक्सेस एनसी सिस्टम, फाइव एक्सेस एनसी सिस्टम. अभी तो बोलोगे सर हमने तो तीन एक्सेस पढ़ी है, बाकी ये पांच एक्सेस क्या हो गई. तो जनरली ये एक्सेस से मतलब होगा मोशन कितने टाइप के कंट्रोल हो सकते हैं. ठीक है, हाउ मेनी मोशन डज इट हैव, लीनियर मोशन टुगेदर विद द सर्कुलर, और यू कैन से रोटरी मोशन. ठीक है, रोटरी मोशन ऑल्सो वी कैन कंसिडर इन दिस केस. सो वेन एवर ए बॉडी इज रिवॉल्विंग अराउंड सम एक्सिस देन इट विल बी ऑल्सो बी कंसिडर्ड एज. सो दिस इज थ्री. एंड फोर्थ क्लासिफिकेशन इज ऑन द बेसिस ऑफ द टाइप ऑफ पावर ड्राइव, वट टाइप ऑफ पावर ड्राइव वी आर यूजिंग टू ड्राइव द मशीन कंपोनेंट्स. ओके, सो टू ड्राइव द मशीन कंपोनेंट वी आर यूजिंग हाइड्रोलिक पावर, देन इट विल बी हाइड्रोलिक एनसी सिस्टम. न्यूमेटिक एयर प्रेशर यू आर यूजिंग, इट इज विल बी न्यूमेटिक एनसी सिस्टम. इलेक्ट्रिकल पावर यू आर गिविंग लाइक सम सर्वो मोटर्स एक्सेट्रा एंड स्टेपर मोटर, सर्वो मोटर, वेन दीज मोटर्स यू आर रनिंग विद द हेल्प ऑफ इलेक्ट्रिसिटी, देन इट विल बी इलेक्ट्रिक एनसी सिस्टम. यस, हाँ हेलो सर. जैसे हम लोग मानते हैं जैसे डिग्री ऑफ फ्रीडम होती है कि इसकी वेस से सिक्स होनी चाहिए. हाँ. सिक्स होती है मैक्सिमम, मतलब डायरेक्शन मूव कर सकती है. हाँ, हाँ. तो ये वही छह एक्सिस के पांच एक्सिस. हाँ, हाँ, वही, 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 बिल्कुल वही, वही डिग्रीज ऑफ फ्रीडम के बेसिस पे आप यू कैन से 1, 2, 3, 4 मतलब कितने डायरेक्शन में आप टूल के मोशन को कंट्रोल कर सकते हो, कितने डायरेक्शन में टूल पर्टिकुलर मोशन रख सकता है. ठीक है, छह तो नहीं रख सकते, मैंने अभी शायद लेक्चर अपलोड नहीं किया होगा टोम में. डिग्रीज ऑफ फ्रीडम को थोड़ा और डिटेल में बताया कि आपको जो पढ़ाया था उसके अलावा भी कुछ चीजें बताई हैं. तो डिग्री ऑफ फ्रीडम तुमने बिल्कुल सही सोचा कि डिग्री ऑफ फ्रीडम से ही रिलेटेड है ये. ठीक है, कितने मोशंस कितने डायरेक्शन में पर्टिकुलर मोशन रख सकती है साइमल्टेनियसली, देन इट विल फॉल अंडर दैट कैटेगरी. ठीक है, सो ऑन द बेसिस ऑफ पावर सिस्टम ये क्लासिफिकेशन हो गया. अब इसकी डिटेल भी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि कभी कभी ये आपके आगे वाले सिलेबस में, क्योंकि ये जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ इसमें थोड़ा सा जो आपका आगे वाला सिलेबस है बाकी यूनिट्स का वो भी कवर हो जाएगा. ठीक है, चलिए. तो ऑन द बेसिस ऑफ कंट्रोल सिस्टम, so on the base the type of control system on the base classify, and we are classifying NC system on the basis of type of control system. So there are two types, open loop and closed loop. ठीक है, so in fact generally ये control system open loop system, closed loop system, and so what happens in case of in an NC machine, the data read into the MCU. MCU will read the data through what it will read the data through the tape reader, because tape reader will read the data, defines the machine table position, it will read the data and it will just give some instructions, what will be the position of the tool, what will be the feed rate, what should be the cutting speed, all these parameter will be calculated, and it will just table position, it will position the table at the required location to the axis of machine tool. Okay, so this generally MCU will take the information from the tape reader and then it will execute accordingly. So each axis is having the drive unit. Whenever you are just moving along any direction, you cannot move over some wheels, it requires some moving element like a stepper motor, DC servo motor, hydraulic actuator. So these are certain tools that will try to move the tables. Okay, moving to the next one, open loop. So first one is that we are having, it is some basic idea what we have to do. आपको ये लिखना चाहे तो लिख सकते हो, ठीक है, जरूरी नहीं है कि ये आप लिखें. आपको डायरेक्टली अगर पूछा जाए डिफाइन, क्लियरली डिफाइन ओपन लूप न्यूमेरिकल कंट्रोल सिस्टम, यहां से स्टार्ट करना है. बेसिकली दो चीजें हैं, एक तो ये होगा कि एक ब्लॉक डायग्राम सिंपली एक आइडिया हो जाएगा कि इस तरीके से काम करता है, दूसरा एक डिटेल्ड डायग्राम हो जाएगा. ठीक है, बेसिक, ये बेसिक डायग्राम है, बेसिक ब्लॉक डायग्राम ऑफ ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम, और ये ओपन लूप एनसी सिस्टम का एक डायरेक्टली, ये तो ओपन लूप सिस्टम में क्या होता है और ये एनसी सिस्टम में, स्पेशली एनसी सिस्टम में क्या होगा. ठीक है, सो दिस फर्स्ट डायग्राम इज ओपन लूप, सिंपल ब्लॉक डायग्राम ऑफ ओपन लूप सिस्टम, एंड दिस इज ब्लॉक डायग्राम ऑफ ओपन लूप एनसी सिस्टम. क्योंकि एनसी सिस्टम की बात करेंगे तो क्या क्या कंपोनेंट यूज किए जाते हैं कंट्रोलिंग के लिए, यू हैव टू मैंशन दोज कॉम्पोनेंट्स. ओके, बेसिकली अभी जो मैंने आपको डिस्कस किया था वही चीजें हैं इसमें और कुछ नहीं है. जिसे आप देखोगे, यू विल हैव सम इनपुट पैरामीटर, ब्लॉक डायग्राम इज गोइंग टू एक्सप्लेन, यू विल बी गिविंग सम इनपुट्स, दैट इनपुट विल बी फीड टू द कंट्रोलर, दैट कंट्रोलर विल गिव सम इन्फॉर्मेशन, एंड दोज इन्फॉर्मेशन विल सेंड, विल फेड टू द कंट्रोल प्रोसेस. फाइनली व्हेनेवर यू आर हैविंग कंट्रोल प्रोसेस, योर प्रोडक्ट विल बी
मैन्युफैक्चर्ड एंड यू विल हैव एन आउटपुट। कोई इन्फॉर्मेशन आपने दी, कंट्रोलर ने क्या किया, उस इन्फॉर्मेशन को रीड किया, उसके हिसाब से सिग्नल्स वगैरह जनरेट किए, वो सिग्नल कंट्रोल प्रोसेस किससे होता है, कंट्रोल प्रोसेस का मतलब आपको मशीन टूल की बात करेंगे, मशीन टूल आपको अच्छे से काम करेगा और फाइनली आपको आउटपुट मिल जाएगा। ठीक है, तो कुछ पॉइंट्स आपको क्या क्या चीजें इसमें याद रखनी है वो मैं बता देता हूँ, जो मैंने बोला वो एक्सप्लेन कर देना बहुत है। ठीक है, तो ओपन लूप सिस्टम क्या है, इट इज ऑल्सो नोन एज सिस्टम विदाउट फीडबैक, और यू कैन से कंट्रोल सिस्टम विदाउट फीडबैक, एक ऐसा कंट्रोल सिस्टम जिसमें फीडबैक यूज नहीं होता पर नॉन फीडबैक कंट्रोल सिस्टम, पहला पॉइंट ये लिखना है। यस सर, सर ये अरुण सर ने पढ़ाया था हमें सर इसका, उसमें उसमें जैसे इसको हम एग्जांपल सर जैसे सब में कूलर ले सकते हैं सर इसमें, हाँ ईमैक्स कूलर में इतना हो सकता है। हाँ सर, लेकिन सर क्लोज रूप में हम एसी का एग्जांपल लिया था सर ने सर, जिसमें हम एक कर देते हैं कि इतने अगर डिग्री तक पहुंच गया हमारा तब तो हमारा मतलब फिर वो वहीं से कट कट कर देगा वो। प्रेस जो होती है इलेक्ट्रिक प्रेस जो होते हैं वो भी इसका एक एग्जांपल है। एक्चुअल में हम मॉनिटर कर रहे हैं कि उस लेवल से ऊपर जाएगा तो ऑटोमेटिकली जो आपने एक टूल लगा रखा है, फीडबैक सिस्टम लगा रखा है, वो अपना काम करना स्टार्ट कर देगा। ठीक है, वो अपना काम, जैसे आपको पता चलता है कि जब भी आपकी बॉडी के अंदर कुछ ऐसे एलिमेंट चले जाते हैं तो आपकी बॉडी रिएक्ट करना स्टार्ट करती है, वो रिएक्शन मतलब आपकी बॉडी में कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है दैट इज नॉट गुड फॉर इट। ठीक है, जो इसको पचा नहीं पा रहा या उसको जस्ट डाइजेस्ट नहीं कर पा रही है तो वो बॉडी रिएक्ट करना स्टार्ट करती है, उस रिएक्शन से हमें समझना है कि भाई ये कुछ फीडबैक है। जैसे आप लोग देखते हो कि इनिशियली नॉर्मली पर्सन है, ठीक है, लेकिन जैसे आप देखते हो कि यार इसकी आंखें थोड़ी पीली हो रही है, इसकी बॉडी थोड़ा पीली हो रही है, तो हमारी बॉडी साइन देती है कि भाई यू आर हैविंग सम टाइप ऑफ सिकनेस यू कैन से। तो पीलिया उस टाइम पे हो जाता है कि जब आप पूरी बॉडी पीली पीली हो दिखने लगती है, आंखें भी पीली हो जाती हैं, तो वो लक्षण होते हैं कुछ ना, तो ऐसे ही फीडबैक सिस्टम के लिए, बिल्कुल सही बोला। तो फीडबैक सिस्टम में कुछ हमें फीडबैक सिस्टम की रिक्वायरमेंट है, कुछ सेंसर्स वगैरह लगाएंगे जो उस जैसे ही उस पर्टिकुलर कंडीशन को रीच करेंगे उसके बाद वो चीजें अपना फीडबैक देगा और फीडबैक के हिसाब से वो आउटपुट आपको मिलने लगेगा। ठीक है, तो एक पहली लाइन तो ये हो गई, दैट इज इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज सिस्टम न्यूमेरिकल और कंट्रोल सिस्टम विदाउट एनी फीडबैक और सिस्टम नॉन फीडबैक कंट्रोल सिस्टम। ठीक है, सो व्हाट इज दिस, इन दिस ओपन लूप सिस्टम द कंट्रोल एक्शन इज इंडिपेंडेंट ऑफ द डिजायर्ड आउटपुट। तो इसमें क्या होता है कि जो कंट्रोल एक्शन जो होते हैं, हमारा जो काम हो रहा है वो आउटपुट से मतलब नहीं है, प्रोडक्ट बनना है कैसा बनना है नो मिनट। ठीक है, बिकॉज वी डू नॉट कंपेयर द आउटपुट विद द रेफरेंस, जो रेफरेंस इनपुट है उसके साथ हमें आउटपुट से कंपेयर नहीं करते हैं। सो द कंपोनेंट्स ऑफ द ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम आर, सो व्हाट इज कंपोनेंट, इसके बारे में थोड़ा सा इंट्रोडक्शन देना है, उसके बाद क्या क्या कंपोनेंट होते हैं। सो इट जनरली कंसिडर ए कंट्रोलर होता है टू कंट्रोल एंड कंट्रोल प्रोसेस। ठीक है, एक कंट्रोलर होता है जो कंट्रोल करता है, कंट्रोल प्रोसेस जो आपकी मशीन टूल होता है। सो वी जस्ट एन इनपुट इज अप्लाइड टू द कंट्रोलर एंड द आउटपुट ऑफ द कंट्रोलर इज फीड टू द कंट्रोल प्रोसेस एंड दिस इज द बेसिक ब्लॉक डायग्राम ऑफ ओपन लूप सिस्टम। ये ओपन लूप सिस्टम का एक ब्लॉक डायग्राम है, नॉर्मली है, इसमें कुछ ज्यादा नहीं है। अब अगर हम एनसी सिस्टम की बात करेंगे, ये तो सिंपली आपने डिफाइन कर दिया कि भाई ओपन लूप सिस्टम एक होता क्या। ठीक है, अब हम ओपन लूप एनसी मशीन सिस्टम की बात करते हैं। ठीक है, तो अगर हम एनसी मशीन सिस्टम की बात करेंगे तो ये कंट्रोल्ड प्रोसेस कैसे अचीव होती है, कंट्रोलर की जगह कौन काम करता है, वो सारी चीजें हमें देखनी पड़ेंगी। ठीक है, तो ये ब्लॉक डायग्राम आपको बनाने जरूरी है, इसके अलावा अधूरा रहेगा सब कुछ। सो इन इफ वी आर कंसिडरिंग एनसी सिस्टम एनसी मशीन, सो एमसीयू विल एक्ट एज द कंट्रोलर। सो द एमसीयू ऑफ एनसी सिस्टम इज वर्क एज अ कंट्रोलर व्हाइल द कंट्रोल प्रोसेस मे बी द पोजिशनिंग ऑफ स्लाइड्स, पोजिशनिंग ऑफ कटिंग टूल्स, स्पीड फीड एक्सेट्रा। ठीक है, सो व्हाट वी आर हैविंग एनसी सिस्टम की बात करेंगे, जब हम ये ओपन लूप कंट्रोल सिस्टम एनसी सिस्टम पर अप्लाई करते हैं तो वी आर हैविंग एमसीयू विल वर्क एज अ कंट्रोलर व्हाइल द कंट्रोल प्रोसेस विल बी शोन बाय द वेरियस परफॉर्मेंस पैरामीटर और वेरियस पोजिशनिंग, दैट इज द पोजिशनिंग ऑफ स्लाइड्स, जो भी स्लाइड्स हैं, या कटिंग टूल स्पीड टेबल फीड एक्सेट्रा, दीज थिंग्स विल बी द कंट्रोल प्रोसेसेस। ठीक है, कि आपकी जो प्रोसेस दैट इज एन अंडर कंट्रोल। सो इन एन ओपन लूप, सो दिस इज द सिंपली द ब्लॉक डायग्राम। सो इन केस ऑफ ओपन लूप एनसी मशीन, एमसीयू डजंट मेक द यूज ऑफ फीडबैक सिग्नल्स टू इंडिकेट द टेबल पोजीशनिंग टू द कंट्रोल यूनिट। मतलब ये होगा कि आपकी टेबल अभी किस पोजीशन पे है हमें उससे मतलब नहीं है, आपने बोल दिया कि हमने ये टेबल ये पोजीशन सेट की है,
अब वो टेबल वो पर्टिकुलर पोजीशन रीच करती है या नहीं करती है उससे मतलब नहीं है, ठीक है। तो यही बोला गया है, इफ वी आर सेइंग अबाउट द ओपन लूप एनसी मशीन, द मशीन कंट्रोल यूनिट डज नॉट मेक द यूज ऑफ फीडबैक सिग्नल्स टू इंडिकेट द टेबल पोजिशनिंग टू द कंट्रोल यूनिट, ठीक है। तो जैसे ही मान लिया कोई पर्टिकुलर पोजिशन पे है मशीन की, मशीन जो स्लाइड कर रही है, अभी वो किस पोजिशन पे होगी ऐसा कोई साइन यहाँ कंट्रोल यूनिट को नहीं मिलेगा, जिससे कि वो ये पता लगा पाए कि आपकी मशीन कहाँ पहुंची है, ठीक है। सो मोस्ट ऑफ द जो ओपन लूप एनसी मशीन होती है उसमें स्टेपर मोटर का हम यूज करते हैं, दिस इज द बेसिक ब्लॉक डायग्राम, ठीक है। तो आप ये लिख सकते हो, इफ वी आर सेइंग अबाउट एनसी सिस्टम, वी हैव सम पल्स ट्रेन दैट इज कमिंग फ्रॉम द एमसीयू, यहाँ पर एमसीयू लगा होगा, मशीन कंट्रोल यूनिट होगी, मशीन कंट्रोल यूनिट से क्या होगा, ये माइक्रो प्रोसेसर लगा होगा, ये मशीन कंट्रोल यूनिट एक माइक्रो प्रोसेसर का काम करती है, माइक्रो कंट्रोलर का काम करती है। तो यहाँ से क्या होगा कि प्रोग्राम हम इसमें फीड करेंगे, वी विल फीड द प्रोग्राम इन द फॉर्म दैट इज ए सर्टेन इंस्ट्रक्शन दैट द एंड दैट विल डिफाइन द वर्क देन वी वांट टू डन बाय द कटिंग टूल, ठीक है। तो आपने इंस्ट्रक्शंस दी, वो इंस्ट्रक्शंस कहाँ पर जाएंगी, मशीन कंट्रोल यूनिट में जाएंगी, मशीन कंट्रोल यूनिट उन इंस्ट्रक्शंस को रीड करेगा और कुछ सिग्नल्स जनरेट करेगा, ठीक है। उसको हमने बोल दिया है पल्स ट्रेन फ्रॉम एमसीयू, और जो सिग्नल आएंगे वो पल्स की फॉर्म में आएंगे, ठीक है, थोड़ी पल्स की फॉर्म में आएंगे। जैसे आप लोगों ने देखा हो कि जो हार्ट बीट का मीटर चलता है ना, ऐसे पल्स निकलती है कि भाई हार्ट वर्क कर रहा है नहीं कर रहा है, धीरे धीरे कर रहा है कि तेजी से पंप कर रहा है, ऐसे ही कुछ सिग्नल्स यहां से जनरेट होंगे, वो सिग्नल छोटे होंगे इसीलिए उन सिग्नल्स को एम्पलीफाई करने के लिए एम्पलीफायर लगाया जाता है, ठीक है। जो एम्पलीफाइड सिग्नल्स हैं दो सिग्नल्स आर देन सेंड टू द स्टेपर मोटर, दिस स्टेपर मोटर इज अ ड्राइविंग कंपोनेंट दैट विल ड्राइव द अदर पार्ट्स, आफ्टर दिस कंट्रोल वी विल बी बिकॉज वी हैव जस्ट स्टेपर मोटर, देन स्टेपर मोटर विल वर्क एंड फाइनली द मशीन विल बी स्लाइडिंग, सो डिस्टर्बेंस लाइक प्ले एंड बैकलैश शुड बी जीरो, ठीक है। प्ले और बैकलैश जीरो होना चाहिए, क्यों आप लोग देखते होंगे, क्यों ये क्या होता है, बैकलैश क्या होता है, प्ले क्या होती है। नॉर्मली आपने देखा कि कोई शाफ्ट काम कर रही है किसी भी, या सिंपली जब घर में कुंडियां नई लगी, जो डोर होते हैं उसमें नई कुंडियां लगी होती है तो इजिली स्लाइड हो जाती हैं, लेकिन कुछ टाइम के बाद आप देखते हो कि वो घिस गई हैं और थोड़ा सा हिलने लगती हैं इस तरीके से, है ना, आगे पीछे उनका मोशन दूसरी डायरेक्शन में, डिग्रीज ऑफ फ्रीडम भी स्टार्ट हो जाता है, तो ऐसा ही कुछ है। तो प्ले वगैरह जीरो होना चाहिए, ठीक है, ये सारी चीजें देखनी है क्योंकि प्रॉपर पोजिशनिंग के लिए वो चीजें भी रिक्वायर्ड है। ओके, सो इसकी एडवांटेजेस आपको लिखनी है, व्हाट आर द एडवांटेजेस, एडवांटेजेस ये है कि भाई सिंपल है, इट इज सिंपल है, इकोनॉमिकल है, सस्ता लगेगा पड़ेगा क्योंकि ज्यादा फीडबैक से मतलब नहीं है, मेंटेनेंस भी कम चाहिए इसके लिए और कैलिब्रेशन बहुत इजी हो जाएगा, ठीक है। डिसएडवांटेजेस बहुत सारे हैं, ऑप्टिमाइजेशन नहीं कर सकते आप क्योंकि कंट्रोलिंग नहीं कर पा रहे हो ठीक से, ठीक है, स्लो होगा, लेस एक्यूरेट मिलेगी, एक्यूरेसी कम होगी और रिलायबिलिटी कम होगी, दीज आर सर्टेन डिसएडवांटेजेस ऑफ एनसी सिस्टम, ठीक है। चलिए अब अगला, 1:57 हो गए हैं, एंड द नेक्स्ट इज ओपन क्लोज लूप न्यूमेरिकल कंट्रोल सिस्टम, इसके लिए हम 2-3 मिनट का ब्रेक ले लेते हैं, इसके बाद फिर स्टार्ट करते हैं, ठीक है। पानी वानी पीना आपको पिया है, बिकॉज हमें एक और कंटिन्यू करना पड़ेगा इसको, ठीक है, तो पानी वानी पी के आओ और 2 बज। ओके, सो अभी हम लोगों ने ओपन लूप सिस्टम कंट्रोल सिस्टम को डिस्कस किया था, अभी क्लोज लूप को कर लेते हैं। क्लोज लूप कुछ नहीं है, बस इन दिस वी आर हैविंग ए फीडबैक डिवाइस, ओके, सो फीडबैक कंट्रोल सिस्टम, इट इज ऑल्सो कॉल्ड एज फीडबैक कंट्रोल सिस्टम, मतलब ये होगा कि जो भी आउटपुट आपके पास आएगा उस आउटपुट को रेफरेंस इनपुट के साथ कंपेयर करना है, ठीक है। सो इन दिस जो कंट्रोल एक्शन होता है दैट डिपेंड्स अपॉन द डिजायर्ड आउटपुट, व्हाट डिजायर्ड आउटपुट यू आर हैविंग, सो आउटपुट दैट वी आर हैविंग इज कंपेयर्ड विद द रेफरेंस इनपुट, ठीक है, बाय द हेल्प ऑफ कंपेरेटर, एंड इफ देयर इज सम एरर बिटवीन द डिजायर्ड आउटपुट एंड द रेफरेंस इनपुट देन एन एरर सिग्नल इज प्रोड्यूस्ड, दैट एरर सिग्नल विल बी जस्ट एम्पलीफाइड एंड विल बी सेंड विल बी एम्पलीफाइड एंड थ्रू द कंट्रोलर, दैट कंट्रोलर विल जस्ट वेट, so this error signal is the produced, so this system is then fed to the controller to reduce the error until the desired output is obtained, ठीक है। error signal generate होगा, वो error signal तब तक generate compare किया जाएगा
और तब तक ये वाला प्रोसेस चलता रहेगा जब तक कि जो एरर सिग्नल है वो डिजायर्ड लेवल तक नहीं आ जाता, ठीक है। हेंस एनी सिस्टम हैविंग वन और मोर फीडबैक पाथ इज कंसीडर्ड एज क्लोज लूप सिस्टम। क्लोज लूप सिस्टम में एक या एक से अधिक फीडबैक पाथ या फीडबैक डिवाइसेस होती हैं। सो दिस इज द बेसिक ब्लॉक डायग्राम। क्या होगा, यहाँ पे आउटपुट, यहाँ पे सिग्नल जनरेट होंगे, वो सिग्नल एरर डिटेक्टर के थ्रू डिटेक्ट किए जाएंगे अगर कुछ है। ये तो पहले वाले में एरर डिटेक्टर काम नहीं करेगा। सिग्नल्स एक्चुएट होंगे, उसके बाद एम्पलीफाई होंगे, उसके बाद कंट्रोल प्रोसेस जो होगी वो हमें मिलेगी। जो आउटपुट होगा कंट्रोल प्रोसेस के बाद, वो आउटपुट फीडबैक पाथ के थ्रू फीडबैक एलिमेंट के द्वारा भेजा जाएगा दोबारा से एरर डिटेक्टर में। अगर कोई एरर मिलती है तो क्या होगा, दोबारा से एरर सिग्नल जनरेट होगा, वो एरर सिग्नल कंट्रोल प्रोसेस को दोबारा से कंट्रोल करेगा और फाइनली ये चेक किया जाए क्या जो प्रोसेस है दैट इज अंडर कंट्रोल, मींस जो आउटपुट हम चाहते थे क्या वह आउटपुट मिल रहा है नहीं। मैंने अभी आपको बोला कि किसी शाफ्ट का डायमीटर मान लिया 50 mm होना चाहिए, सॉरी टेबल का जो एक्स कोऑर्डिनेट होना चाहिए वो 50 point something होना चाहिए, 50 cm अराउंड होना चाहिए, लेकिन अभी अगर उसकी जो पोजीशन है वो 49 cm पर है, 49 cm पर, तो 1 cm ये एक एरर सिग्नल जनरेट करेगा और फिर एरर सिग्नल जैसे ही जनरेट होगा वो एम्पलीफाई होगा और दोबारा से कंट्रोल प्रोसेस हमें मिलेगा। इसके बाद देख दोबारा से मैचिंग होगी फीडबैक पाथ के थ्रू इस सिग्नल की और देखा जाएगा, ये काम तब तक होता रहेगा जब तक कि आपका फाइनल आउटपुट मैच नहीं हो जाएगा रेफरेंस इनपुट के साथ, ठीक है। तो ये तो बेसिक हो गया कि बेसिक एक क्लोज लूप कंट्रोल सिस्टम, क्लोज लूप सिस्टम कैसे काम करता है। अगर हम एनसी सिस्टम की बात करेंगे तो इसमें क्या होगा, जो आपकी कंट्रोल्ड प्रोसेस है वो इन दिस न्यूमेरिकल कंट्रोल सिस्टम इट मेजर्स द एक्चुअल पोजीशन वेलोसिटी एंड द एक्सिस ऑफ द टेबल, कटिंग टूल कितने स्पीड से मूव कर रहा है, फीड रेट क्या है, ये सारी चीजें चेक होंगी किसके साथ, एंड विल बी कंपेयर्ड विद द डिजायर्ड वैल्यू, जो डिजायर्ड वैल्यू है उसके साथ कंपेयर की जाएंगे और जो डिफरेंस होगा दोनों के बीच में वो डिफरेंस सेट किया जाएगा। अगर वो डिफरेंस है तो क्या होगा, एक एरर सिग्नल जनरेट होगा, दैट एरर सिग्नल विल बी एम्पलीफाइड एंड देन पोजिशन द टेबल अकॉर्डिंग टू द रिक्वायरमेंट एंड फाइनली द कंट्रोल एक्शन इज डिजाइन इन सच अ वे टू एलिमिनेट द रिड्यूस और रिड्यूस द एरर टू मेंटेन द मिनिमम वैल्यू, ठीक है। इस लेवल तक रिड्यूस कर देंगे कि वो एक मिनिमम पर्टिकुलर लेवल तक मेंटेन रहेगा। जैसे मैंने बोला कि 50 cm तक टेबल की एक्सपोजिशन जानी चाहिए, अगर ये 49.99 हो गया तो हम इसको एक्सेप्टेबल मान सकते हैं, ठीक है। अगर इतनी एक पर्टिकुलर, क्योंकि इनके बीच में एरर तो रहेगी, एग्जैक्टली तो नहीं जा सकते हम उस पोजिशन पर, लेकिन बाई चांस अगर है तो वो एरर कितने एक्सेप्टेबल एक्सेप्टेड लेवल तक है वो एरर भी हमें डिफाइन करनी पड़ेगी। जैसे मिनिमम लेवल पर पहुंचेगी यूर सिस्टम विल हैविंग ए नेगेटिव फीडबैक, ठीक है। तो क्या होगा, अब किस तरीके से काम करता है मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ इनको जल्दी से। यहाँ पर आपका एमसीयू लगा होगा, ठीक है। एमसीयू को हम प्रोग्राम फीड करेंगे रीडर के थ्रू, प्रोग्राम रीडर रीड करेगा और सिग्नल्स जनरेट कर देगा। सिग्नल रीडर होंगे, वेलोसिटी क्या होनी चाहिए टूल की, वेलोसिटी, फीड रेट क्या होनी चाहिए टेबल की, फीड रेट वगैरह बता देंगे। इसके अलावा पोजीशन क्या है वो पोजीशन वगैरह बताएंगे। तो ये सारे पैरामीटर यहाँ से जनरेट होंगे, इसके बाद एम्पलीफाई हो जाएंगे। एम्पलीफाई होने के बाद जो सर्वो मोटर लगी हुई है, जो भी ड्राइविंग कंपोनेंट है, वो टेबल की पोजीशनिंग, बाकी जो सारे कंपोनेंट्स हैं उनको सेट कर देगा। उसके हिसाब से रिकॉर्डिंग जो भी यहाँ पर फीड रेट पैरामीटर्स आएंगे उनके हिसाब से, फिर मशीन कितनी स्लाइड होनी है ये चेक किया जाएगा कि आपकी जो मशीन है वो पर्टिकुलर लेवल तक स्लाइड हुई है नहीं। तो जो भी उसकी पोजीशन होगी वो सेंसर के थ्रू, ट्रांसड्यूसर के थ्रू कम्युनिकेट कर दी जाएगी। अगर इस आउटपुट में जो आउटपुट यहाँ मिल रहा है और रेफरेंस इनपुट के साथ मैचिंग की जाएगी, अगर मान लिया यहाँ आउटपुट आ गया आपका 49, मान लिया टेबल की पोजीशन, या मान लिया मैंने चाहिए थी स्पीड चाहिए थी या फीड रेट चाहिए थी 0.1 cm/s चाहिए थी या पर मिनट चाहिए, और यहाँ तक अभी मिल रहा है और हमें डिजायर्ड चाहिए था 1.2 cm/s कि अगर ये स्पीड चाहिए, तो एक एरर सिग्नल जनरेट हो जाएगा, वो एम्पलीफाई होगा सर्वो मोटर के थ्रू, दोबारा से उसको एडजस्ट करेगा और फाइनली ये प्रोसेस तब तक चलेगा जब तक कि डिजायर्ड आउटपुट आपका नहीं मिलेगा। जैसे ही डिजायर्ड आउटपुट मिलेगा आपकी टेबल उस पोजीशन पर लोकेट हो जाएगी, ठीक है। तो फीडबैक सिस्टम का ये फायदा होता है कि एक्यूरेसी थोड़ी अच्छे से मेंटेन रहती है, प्रिसाइजनेस बनी रहती है उसके अंदर। तो ये बेसिक है इसके, ठीक है। तो अब इसमें सेंसर लगे होते हैं, सेंसर आपका टेंस सेंसर कुछ नहीं, वो सिंपली ट्रांसड्यूसर होते हैं, वो रोटरी भी हो सकते हैं और लीनियर भी हो सकते हैं, ठीक है। रोटरी अगर है तो रोटरी ट्रांसड्यूसर होगा, और जो कि लीड स्क्रू, टेबल की जो लीड स्क्रू है उसके कनेक्टेड रहेगा डायरेक्टली उसको कंट्रोल करने के लिए गियर के थ्रू। और अगर लीनियर ट्रांसड्यूसर है तो वो एक डिवाइस फिक्स रहेगी और जो कि मशीन के रेस्पेक्ट में मूव करेगी, ठीक है। तो वन पार्ट ऑफ द डिवाइस इज फिक्स्ड टू द मशीन,
वाइल द अदर पार्ट इज अटैच टू द मूविंग स्लाइड. एक मूविंग स्लाइड से कनेक्ट कर देते हैं और एक मशीन के साथ कनेक्टेड रहता है. इस तरीके से हम क्या कर सकते हैं, इसकी कंट्रोलिंग कर सकते हैं. अगर डिजायर्ड आउटपुट नहीं मिल रहा है तो एक एरर सिग्नल जनरेट होगा, वो दोबारा से रिपोजिशन करेगा. रिपोजिशनिंग करने के बाद फाइनली यू विल गेट योर रिक्वायर्ड पोजिशन. ठीक है, फाइनल मिल जाएगा. एडवांटेजेस बताए दिए, ये रिलायबल रहेगा, फास्टर रहेगा और क्वालिटी इंप्रूव रहेगी. ये सारी चीजें इसके अंदर, क्लोज टॉलरेंस कैन बी अचीव, ये हो जाएगा. इट कैन हैंडल नंबर ऑफ पैरामीटर्स और वेरिएबल्स साइमल्टेनियसली एंड इट विल बी ऑप्टिमाइज द थिंग्स इज पॉसिबल. ठीक है, डिसएडवांटेजेस क्या रहेंगे, थोड़ा सा कॉस्टली पड़ेगा ये वाला सिस्टम. ठीक है, कॉस्टली पड़ेगा और टाइम टेकिंग तो रहेगा ऑब्वियसली, कंपेयर होगा तो थोड़ा सा टाइम इसमें लगेगा. ठीक है, चलिए अगला हम स्टार्ट करते हैं. ऑन द बेसिस ऑफ टाइप ऑफ मोशन कंट्रोल, किस टाइप का मोशन कंट्रोल आपको चाहिए उसके बेसिस पे हम लोग डिफाइन कर सकते हैं. देखिए, हर एक जो मशीन होती है, अभी हम आगे वाला सेशन है अपना सेक्शन, जितनी भी मशीन्स होती हैं, हर एक मशीन की एक पर्टिकुलर मोशन को मोशन के हिसाब से वर्क करता है. जैसे इफ आई एम टेलिंग अबाउट द ड्रिलिंग मशीन, अगर ड्रिलिंग मशीन की बात करेंगे तो ड्रिलिंग मशीन में हमें बीच वाले मोशन का मतलब नहीं है, बस हमें इन पॉइंट पे देखना है कि उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जहां आपको ड्रिल करना है आपका टूल वहां जा रहा है कि नहीं जा रहा है. बीच में क्या मोशन हो रहा है हमें उससे उसको कंट्रोल करने की जरूरत नहीं है. आपका टूल चाहे तेजी से जाए या स्लोली मूव करे, हमें केवल मतलब यह है कि फाइनल डेस्टिनेशन पे जाना है, उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जाकर के मशीनिंग करनी है. ठीक है, तो ये डिपेंड करता है कि आपके मशीन टूल कितना है. वहीं अगर मिलिंग की बात करेंगे तो मिलिंग में स्ट्रेट कट की बात करेंगे तो स्ट्रेट कट अगर होते हैं तो आपके टूल को साइमल्टेनियसली कटिंग करनी होती है एक साथ अलोंग अ स्ट्रेट लाइन. और अगर कहीं वहीं अगर कर्वेचर है कोई तो कर्वेचर के हिसाब से आपके टूल को मोर देन वन एक्सेस कंट्रोल करना पड़ता है. ठीक है, अगर लीनियर कटिंग की बात करेंगे तो लीनियर कटिंग में क्या होता है, तो ये सारे पॉइंट तो इसके बेसिस पे एक्चुअल में कुछ मशीन्स होती हैं जहां पर आपका टूल मूव करता है, वर्कपीस आपका स्टेशनरी रहता है. ठीक है, ये स्टेशनरी रहता है और ये टूल मूव करता है. जबकि कुछ मशीन्स, जैसे हम ड्रिलिंग की बात करेंगे, कुछ मशीन्स ऐसी होती हैं जिसमें आपका टूल फिक्स रहता है और वर्कपीस मूव करता है, जैसे मिलिंग की बात करेंगे. ठीक है, लेकिन जब भी हम इसमें प्रोग्रामिंग करेंगे तो प्रोग्रामिंग के टाइम पे हमेशा ये अज्यूम करते हैं कि आपका वर्कपीस तो फिक्स है जबकि टूल मूव कर रहा है. वर्कपीस इज फिक्स्ड एंड टूल इज मूविंग. ठीक है, टूल इज मूविंग. तो ये सारी चीजें हम काउंट करते हैं इसमें जब भी प्रोग्रामिंग करते हैं, बेसिकली यही प्रोग्रामिंग का तरीका. तो तीन टाइप के मोशन कंट्रोल है. ऑन द बेसिस ऑन द टाइप ऑफ मोशन कंट्रोल वी हैव क्लासिफाइड द एनसी मशीन सिस्टम एज पॉइंट टू पॉइंट, स्ट्रेट कट एंड कंटूरिंग मोशन कंट्रोल. ठीक है, ये तीन कंट्रोल है. तो पॉइंट टू पॉइंट क्या है, अगर पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम की बात करेंगे, सो इन दिस टाइप ऑफ इन द पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम द मशीन कंट्रोल सिंपली प्लेसेज द टूल ओवर द डिजायर्ड लोकेशन इज डिजायर्ड. ठीक है, सो वट इज दिस, इन पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम वी बॉदर अबाउट द पॉइंट एट विच योर टूल वॉन्ट टू परफॉर्म एनी मशीनिंग ऑपरेशन. ठीक है, वी सो इन दिस वट इज रिक्वायर्ड इन दिस, सो इन पॉइंट टू पॉइंट मशीन कंट्रोल सिस्टम या इन केस ऑफ पॉइंट टू पॉइंट एनसी सिस्टम, द मशीन कंट्रोल इट सिंपली प्लेसेज द टूल ओवर द डिजायर्ड लोकेशन इन डिजायर्ड सीक्वेंस. जो भी देखो, अब एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट पर जाना है तो आपको सीक्वेंस भी डिसाइड करना है कि किस सीक्वेंस में जाना है. ठीक है, लेकिन इनके बीच में कितनी स्पीड रहनी चाहिए उससे मतलब नहीं है. वी वॉन्ट टू रीच एट द डिजायर्ड लोकेशन, दैट इज द रिक्वायर्ड थिंग. तो पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम में क्या है, एक ऐसा कंट्रोल सिस्टम, एक ऐसा एनसी सिस्टम जिसमें टूल की जो लोकेशन है, टूल विल मूव एट द पर्टिकुलर लोकेशन. वी वॉन्ट दैट अवर टूल विल मूव एट द डिजायर्ड लोकेशन बट इन अ डिजायर्ड सीक्वेंस बट नॉट एट वट स्पीड इट इज नॉट रिक्वायर्ड. ठीक है, किस स्पीड से जाना है, क्योंकि बीच में हमें कोई ऑपरेशन करना नहीं है, दैट्स वाई. तो पॉइंट टू पॉइंट एनसी सिस्टम समझ में आ गया, जिसमें क्या करते हैं, इन पॉइंट टू पॉइंट एनसी सिस्टम मशीन कंट्रोल सिंपली प्लेसेस द टूल ओवर द डिजायर्ड लोकेशन. मतलब आपका जो टूल है एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर मूव करेगा. बीच में क्या है, पैरामीटर्स है, मैं बीच में मतलब नहीं है, बस डिजायर्ड लोकेशन, डिजायर्ड पॉइंट्स हैं, वहां के मोशन की रिक्वायरमेंट है. ठीक है, सो इन दिस दिस इज जनरली यूज इन सम डिस्क्रीट टाइप ऑफ मशीनिंग ऑपरेशन, जैसे ड्रिलिंग हो गया, पंचिंग हो गया. सो दीज आर द सर्टेन ऑपरेशन इन विच वी विल बी यूजिंग द पॉइंट टू पॉइंट एनसी सिस्टम. इसके एग्जाम्पल आपको पता होना चाहिए, ड्रिलिंग हो गया, पंचिंग हो गया, ये कुछ इसके एग्जाम्पल हैं जहां पर
द लोकेशन ऑफ टूल इज इम्पॉर्टेंट, ठीक है, एट द टाइम ऑफ मशीनिंग इज इम्पॉर्टेंट. सो दिस टाइप ऑफ एनसी सिस्टम इज यूज्ड वेयर द लोकेशन ऑफ टूल एट द टाइम ऑफ मशीनिंग इज इम्पॉर्टेंट, ठीक है. सो इन दिस वी देर इज नो कंट्रोल ओवर द स्पीड ऑफ द टूल मूवमेंट बिटवीन द पॉइंट्स. जो सेलेक्टेड पॉइंट्स हैं उनके बीच में टूल की क्या स्पीड होनी चाहिए उससे कोई भी मतलब नहीं है. हमें केवल ये मतलब है कि लास्ट जो पॉइंट्स हैं एंड योर पॉइंट योर टूल वॉन्ट्स टू मूव इट इज द रिक्वायर्ड, ठीक है, डिजायर्ड लोकेशन इट इज द रिक्वायर्ड, ठीक है. अगर कुछ होल बस इतना लिखना है, तो एक होल जैसे एज सून एज यू विल क्रिएट अ होल योर टूल विल मूव टू द अनदर होल. जैसे एक होल हिमालय को ये पर्टिकुलर प्लेट है और हिमालय चार होल आपको ड्रिल करने हैं, 1 2 3 4 जगह, तो ये मान लिया फर्स्ट, दिस इज सेकंड, दिस इज थर्ड एंड दिस इज फोर्थ. सो योर टूल विल मूव एट सम लोकेशन टू दिस पॉइंट वन. यू डोंट नो वट इज द स्पीड, मैक्सिमम पॉसिबल स्पीड से आप मूव कर सकते हो, यानी कि स्लोली स्लोली मूव करना है, ऐसा कुछ नहीं है, बिकॉज वी आर नॉट परफॉर्मिंग एनी मशीनिंग ऑपरेशन. मशीनिंग हमें इस पर्टिकुलर पॉइंट पर करनी है, दैट्स व्हाई इट्स लोकेशन इज इम्पॉर्टेंट. आपका टूल जैसे ही आ जाएगा देन वी हैव टू कंट्रोल ओवर एट दिस पर्टिकुलर पॉइंट ओनली. इसके बाद आपका टूल योर टूल आफ्टर परफॉर्मिंग द ऑपरेशन एट दिस लोकेशन इट विल मूव टू द अनदर लोकेशन एट पॉइंट टू. जैसे ही यहाँ पहुंचेगा योर टूल विल ऑपरेट एट दिस पोजिशन, मशीनिंग करेगा, मशीनिंग करने के बाद फिर सडनली मूव करेगा थ्री पॉइंट पर, तीसरे में जैसे ही ड्रिल करेगा, तो इस तरीके से ये मशीनिंग होती रहेगी, ठीक है, ड्रिलिंग होती रहेगी. तो बीच में क्या मोशन है उससे मतलब नहीं है, योर टूल विल मूव एट द डिजायर्ड लोकेशन, इट इज इम्पॉर्टेंट, ठीक है. सो इन पॉइंट टू पॉइंट सिस्टम एनसी सिस्टम इन दिस द कंट्रोल सिस्टम ऑफ द मशीन विल सिंपली प्लेस द कटिंग टूल ओवर द डिजायर्ड लोकेशन इन द डिजायर्ड सीक्वेंस. ये इंपॉर्टेंट है. तो आपका टूल जो है आपका टूल एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर मूव करेगा, ये इंपॉर्टेंट है इसके लिए, ठीक है. सो आफ्टर परफॉर्मिंग और आफ्टर मेकिंग होल एट वन पॉइंट इट विल सिंपली मूव टू द अनदर लोकेशन टू मेकिंग द नेक्स्ट होल, ठीक है. सो पाथ ऑफ द स्पीड सॉरी स्पीड ऑफ द पाथ ऑफ द टूल और द स्पीड ऑफ द टूल मूवमेंट बिटवीन दीज पॉइंट इज नॉट इम्पॉर्टेंट. दो होल के बीच में अगर आप ड्रिलिंग कर रहे हो तो उनके बीच में आपका टूल किस स्पीड से मूव कर रहा है वो इम्पॉर्टेंट नहीं है, ठीक है. सो दिस इज सिंपलेस्ट है, ये सिंपलेस्ट मेथड ऑफ मोशन कंट्रोल है, पॉइंट टू सिंपलेस्ट मेथड है, सिंपलेस्ट फॉर्म ऑफ मोशन कंट्रोल है, कम एक्सपेंसिव होता है. एंड पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल मशीन हैव हाई लेवल ऑफ कंट्रोल वुड बी अननेसेसरी बिकॉज मशीनिंग इज नॉट डन बिटवीन द सिस्टम्स. इसमें जनरली जो हाई लेवल ऑफ कंट्रोल की रिक्वायरमेंट है नहीं, क्योंकि बीच में स्पीड कंट्रोल करने की आपको जरूरत नहीं है. आपका टूल रैपिडली मूव कर सकता है और जहां पर, लेकिन इंपॉर्टेंट है कि जहां मशीनिंग करनी है वहां पर उसको टाइम देना पड़ेगा, ठीक है. चलिए अगला देख लेते हैं. ये डायग्राम आपको दिख रहा है, इस डायग्राम में आप क्लियरली विजुलाइज कर सकते हो कि आपका यहाँ पे कटिंग टूल है, ये रखा हुआ है, ये एक्स वाई डायरेक्शन है. आपका कटिंग टूल एक पर्टिकुलर लोकेशन पे, पहले तो ये इस डायरेक्शन में जाएगा, यहां चला गया, यहां से यहां, तो यहां इस टूल पर बीच में यहां क्या स्पीड है कोई मतलब नहीं है. यहां पर मशीनिंग करेगा, जैसे ही मशीनिंग होगी ये पाथ भी डिसाइड किया गया, ये टूल का पाथ एरो से बता रहे हैं, ठीक है. तो टूल का पाथ भी इंपॉर्टेंट है कि कहां कहां मूव करना है, इट इज इंपॉर्टेंट टू जस्ट डिफाइन द पाथ. इसके बाद योर टूल विल डिट्रैक्ट मूव टू द नेक्स्ट पोजिशन एट वट स्पीड नॉट इम्पल्सरी. स्पीड को कोई मतलब नहीं है, बट इट शुड रीच एट दिस पोजिशन. After drilling here, it will move this path, this path, this path, and this path. ठीक है. So path is important. This is a simple diagram for point to point control system. In this system, the NC machine just control the tool. It will move the tool at the required location in the required sequence. The speed of the tool between the point is not an important parameter. ठीक है. But the required thing is your tool should move at the required location. स्पीड का कोई रोल नहीं है, ठीक है. सेकंड, तो इसमें क्या है, देखो एक बार में एक ही एक्सिस कंट्रोल कर रहे हैं. इसमें क्या हो रहा है, पॉइंट टू पॉइंट में एक बार में एक ही एक्सिस पे आप मूव कर सकते हो, इनक्लाइंडली मूव नहीं कर सकते. तो यहां से देख रहे हो तो ये अभी एक्स डायरेक्शन में ही चल रहा है, इसके बाद यहां से यहां देखोगे तो ये वाई डायरेक्शन में चल रहा है, यहां से यहां देखोगे एक्स में चल रहा है, लेकिन दोनों डायरेक्शन में एक साथ नहीं मूव कर रहा है. तो इसमें सिंगल पॉइंट टू पॉइंट या पॉइंट टू पॉइंट कंट्रोल सिस्टम में ये पॉसिबली नहीं है कि आपका टूल दो डायरेक्शन में साइमल्टेनियसली कंट्रोल करे, ठीक है. बाई चांस बोले कि सर अगर हमें इंक्लाइंड डायरेक्शन में होल करने है तो कैसे करेंगे, कुछ नहीं है, आपको अपने टूल अपने वर्क पीस को उतने डिग्री रोटेट कर देना है बस. अगर आपका वर्क पीस पहले इस तरीके से रखा था हॉरिजॉन्टली, तो अब इसको टिल्ट कर देना है आपको अपने वर्क पीस को,
जितने पर्टिकुलर आपका टूल एक स्ट्रेट लाइन में चलेगा, लेकिन आपका टूल स्ट्रेट लाइन में चलेगा, आपको अपने वर्क पीस को एडजस्ट करना पड़ेगा, ये लाइन स्ट्रेट रहेगी, ये वाली लाइन तो स्ट्रेट रहेगी, ये वाली हॉरिजॉन्टल, तो आपको अपने वर्क पीस को उस हिसाब से पोजिशन करना पड़ेगा, ठीक है। तो पॉइंट टू पॉइंट में केवल एक एक्सिस कंट्रोल रहता है, बाकी एक्सिस का कोई मतलब नहीं है, ठीक है। स्ट्रेट लाइन के अलॉन्ग सॉरी ये पॉइंट पे अलॉन्ग मूव करेगा। स्ट्रेट कट या एक्सियल कट एनसी सिस्टम, ठीक है, या इसको स्ट्रेट लाइन कंट्रोल सिस्टम भी बोलते हैं। स्ट्रेट लाइन कंट्रोल सिस्टम में क्या होता है, योर एनसी टूल विल अलाउ द योर एनसी कंट्रोल विल अलाउ द टूल टू मूव अलॉन्ग एनी मेजर एक्सिस विद द डिजायर्ड स्पीड। मीन्स इन दिस टाइप ऑफ सिस्टम इट इज इम्पॉर्टेंट टू कंट्रोल द स्पीड ऑफ योर कटिंग टूल व्हेनेवर इट इज मूविंग अलॉन्ग एनी मेजर एक्सिस, ठीक है, वाइल परफॉर्मिंग मशीनिंग ऑपरेशन, ठीक है। तो अगर हम कंट्रोल स्ट्रेट कट और एक्सियल कट एनसी सिस्टम की बात करेंगे, तो इन दिस सिस्टम योर कंट्रोल सिस्टम विल अलाउ द कटिंग टूल टू मूव अलॉन्ग एनी मेजर एक्सिस विद द डिजायर्ड स्पीड। इसमें आपका जो टूल होता है वो किसी एक पर्टिकुलर एक्सिस के अलॉन्ग मूव करेगा विद द डिजायर्ड स्पीड। स्पीड आप ये नहीं बोल सकते कि किसी भी स्पीड से जा सकता है टूल, नहीं जा सकता किसी भी स्पीड से, बिकॉज इसको कटिंग करते हुए जाना है। जबकि अभी इससे पहले वाले में क्या था, बीच में कटिंग नहीं हो रही थी, तो आपका टूल बीच में किसी भी मोशन से जा सकता है। लेकिन जब मैंने आपसे बोला कि अगर आप भीड़ वाले वाले जैसे नॉर्मली एक पर्सन है पूरा रोड खाली है तो वो किसी भी स्पीड से मूव कर सकता है, लेकिन जब कोई पर्सन किसी मार्केट से गुजर रहा है वहां बहुत भीड़ है, ठीक है, क्राउड वहां ज्यादा है, तो होगा क्या कि आप उस पर्टिकुलर पर्सन को उस एक स्पेसिफाइड स्पीड से ही चलना पड़ेगा, ठीक है। तो वो स्पीड से, तो इन दिस सिस्टम स्ट्रेट कट सिस्टम योर एनसी सिस्टम विल अलाउ द टूल टू मूव अलोंग अ स्ट्रेट लाइन विद ए स्पेसिफाइड स्पीड, ठीक है, विद अ डिजायर्ड स्पीड, ठीक है। तो आपका टूल, योर टूल कैन मूव अलोंग एक्स डायरेक्शन और वाई डायरेक्शन और जेड डायरेक्शन, किसी भी एक डायरेक्शन में मूव कर सकता है, बट द लिमिटेशन इज दिस, योर टूल कैन नॉट मूव साइमल्टेनियसली अलोंग टू एक्सिस। ये है इसकी प्रॉब्लम कि अगर स्ट्रेट कट की बात करेंगे तो आपका जो टूल है वो एक डायरेक्शन में तो जा सकता है एक बार में, लेकिन इट कैनॉट मूव अलॉन्ग इट्स मोशन अलॉन्ग टू एक्सिस इज नॉट पॉसिबल। एक साथ आपका टूल दो डायरेक्शन में मूव नहीं कर सकता, एक्स वाई में नहीं जा सकता, मतलब इंक्लाइन लाइन अभी भी नहीं खींच सकते हम इसे, ठीक है। सो इन दिस द लिमिटेशन इज दिस। तो आपको बेसिक आइडिया हो गया होगा कि स्ट्रेट लाइन कंट्रोल सिस्टम में क्या होता है कि जो आपका कंट्रोल सिस्टम है वो अलाउ करता है कटिंग टूल को किसी एक पर्टिकुलर डायरेक्शन में ही मूव करने के लिए, किसी एक पर्टिकुलर एक्सिस के अलॉन्ग ही मूव करने के लिए एट द डिजायर्ड स्पीड, ठीक है। एक्स वाई जेड के अलॉन्ग इसका मोशन हो सकता है, बट रिक्वायरमेंट ये है कि आपका टूल एक साथ दो डायरेक्शन में नहीं मूव कर सकता है, ठीक है। सो अगर एंगुलर कट आपको बनाने हैं, एंगुलर कट मूव कराने हैं आपको, तो आपको क्या करना पड़ेगा, अपने टूल आपका टूल तो पैरेलल डायरेक्शन में मूव करेगा, आपको अपने वर्क पीस को टिल्ट करना पड़ेगा बस, ठीक है। ओके सो सिंपली द एग्जांपल फॉर दिस इज, अगर स्ट्रेट कट की बात करेंगे तो स्ट्रेट कट का जो सिंपल एग्जाम्पल है वो ये है कि आपका जो टूल है दैट विल मूव अलोंग अ स्ट्रेट लाइन एट द डिजायर्ड स्पीड, ठीक है, व्हाइल परफॉर्मिंग द मशीनिंग ऑपरेशन। इसका एग्जांपल हो जाएगा एनसी एंड मिलिंग सिस्टम, एनसी कंट्रोल सिस्टम। जैसे अगर आप एनसी मिलिंग मशीनिंग की बात करोगे तो वो इसका एक एग्जांपल होगा जिसमें कंट्रोल ओवर अलोंग स्ट्रेट लाइन इज पॉसिबल इज डिजायर्ड, ठीक है। यहां देख सकते हैं आप इसको, ये वाई डायरेक्शन, ये एक्स डायरेक्शन, सो दिस इज द स्टार्टिंग पॉइंट फ्रॉम वेयर योर टूल विल मूव। मिलिंग कटर यहां से मूव करेगा, इसके बाद ये पाथ पे मूव करता जाएगा, और जैसे इसके कॉन्टेक्ट में आएगा यहां से मटेरियल रिमूव करता जाएगा, और इस पर्टिकुलर अलोंग एक्स एक्सिस इट विल ट्राई टू मूव, एक्स एक्सिस के अलोंग मूव करता जाएगा, मटेरियल को रिमूव करता जाएगा। यहाँ इसकी स्पीड कंट्रोल्ड रहेगी, ये फ्रीली मूव नहीं कर सकता, जो डिजायर्ड स्पीड है उस डिजायर्ड स्पीड से आपका टूल मूव करेगा, ठीक है, कंट्रोल्ड स्पीड रहेगी, ठीक है। इसके बाद ये इस डायरेक्शन जाएगा पैरेलल टू एक्स एक्सिस और पैरेलल टू वाई एक्सिस। इंक्लाइंड कट अभी भी इसमें नहीं दे सकते, इंक्लाइंड कट देने के लिए हमारा टूल तो पैरेलली मूव करेगा, लेकिन अगर इंक्लाइंड कट देना है तो आपको वर्क पीस को उतने डिग्री टिल्ट कराना पड़ेगा, उतना डिग्री घुमाना पड़ेगा, ठीक है, रोटेट कराना पड़ेगा। इसके बाद थर्ड मोशन है इसका कंटूरिंग, ये भी जल्दी से खत्म कर लेते हैं, हो जाएगा। कंटूरिंग का मतलब क्या होता है, किसी कर्व पे, ठीक है, अगर आपका कटिंग टूल किसी कर्व पे कटिंग कर रहा है तो साइमल्टेनियसली आपको एक्स एक्सिस में भी कंट्रोल करना है, साइमल्टेनियसली वाई एक्सिस में भी, मतलब एक्स एक्सिस के साथ साथ वाई वाई
वाई एक्सिस के साथ भी आपको मतलब दो डायरेक्शन में टूल का कंट्रोल करना पड़ेगा टू मेक सम कंट्रोलिंग ऑफ और सम कर्वेचर अगर आपको प्रोड्यूस करने हैं तो ये देन यू विल बी यूजिंग कंट्रोलिंग एनसी सिस्टम. ठीक है, कंट्रोलिंग एनसी सिस्टम की रिक्वायरमेंट है. सो दिस इज द मोस्ट वर्सेटाइल बट मोस्ट एक्सपेंसिव टाइप ऑफ कंट्रोल इन विच द साइमल्टेनियस कंट्रोल ओवर कंट्रोल ऑफ मोर देन वन एक्सिस इज अलाउड. ठीक है, कंट्रोल ओवर मोर देन वन एक्सिस ऑफ द टूल इज अलाउड. तो ये थोड़ा एडवांस लेवल का है, एक्सपेंसिव है और नो डाउट, लेकिन इसमें हम मोर देन वन डायरेक्शन में साइमल्टेनियसली टूल को कंट्रोल कर सकते हैं टू गिव अ कंटूरिंग कट और टू गिव ए कर्वेचर कट और टू गिव ए सम सर्कुलर कट. ठीक है, सो इन दिस इट इज पॉसिबल टू मेक ए कॉम्प्लेक्स कंटूर विच इज अप्रोक्सीमेटली सेवरल स्मॉल स्ट्रेट लाइन सेगमेंट. ठीक है, अच्छा अब ऐसा भी नहीं होगा कि जब भी हम मशीनिंग करते हैं ना तो मशीनिंग में कर्व कभी भी नहीं बनता है. इसमें होता क्या है कि जो कर्व होता है उसमें वह छोटी छोटी लाइंस को बहुत पास पास छोड़ देते हैं, एक पॉइंट से दूसरे पॉइंट की ओर मूव करेंगे लेकिन वो लाइन होगी. आप देखना कि जब भी आप कैड में ड्राइंग बनाते हो और जैसे ही आप उसको कई टाइम तक जूम करते जाते हो तो आप देखोगे कि जो सर्कल आपने बनाया है ना वो सर्कल नहीं है, वो बहुत जो पॉइंट्स हैं पॉइंट आपके बहुत पास पास हैं और वो स्ट्रेट लाइन से जुड़े हुए हैं. ठीक है, वो पॉइंट स्ट्रेट लाइन से जुड़े हुए हैं. तो ये जो कंसेप्ट है ये कंसेप्ट आपका इंटरपोलेशन में आता है. ठीक है, इंटरपोलेशन में क्या होता है कि एक जो कर्व आप अगर आपको बनाना है उस कर्व को हम इन्फाइनेटली नंबर ऑफ स्मॉल लाइंस में ब्रेक कर देते हैं. ठीक है, और जो पॉइंट होते हैं वो बहुत पास पास रहते हैं. जैसे कि आप देख सकते हो ये कर्व था, जूम किया, एक पॉइंट ए रहा, एक पॉइंट ए रहा, एक पॉइंट ए रहा, एक पॉइंट ए रहा. तो कर्वेचर बनना तो ऐसा चाहिए था लेकिन लाइन के थ्रू ये जो पॉइंट बहुत पास पास होते हैं इनको लाइन के थ्रू हमने कनेक्ट किया है. जब आप जूम करके देखोगे कैड में, कैड ड्राइंग जब बनाई होगी आप लोगों ने, जूम करके देखोगे ना तो ये आपको लगेगा ये कर्व नहीं है, ये बहुत छोटी जो लाइंस हैं जो कनेक्टेड है. अब उसके लिए आपको क्लोज टॉलरेंस प्रोवाइड करना पड़ता है कि लाइन के बीच में, इन दोनों पॉइंट के बीच में जो गैप होना चाहिए 0.0 माइक्रोमीटर होना चाहिए, 0.1 माइक्रोमीटर होना चाहिए. तो वो टॉलरेंस लिमिट हमें डिसाइड करनी पड़ती है. अगर वो टॉलरेंस लिमिट आप कर्व के बाहर दे रहे हो तो वो आउटसाइड टॉलरेंस हो जाता है, और कर्व के अगर अंदर प्रोवाइड कर रहे हैं आप वो टॉलरेंस तो वो इनसाइड क्लोज टॉलरेंस हो जाएगा. ठीक है, ओके. तो जब भी आपको कंटूरिंग या बात करनी होती है कर्व कर्व सर्विसेज सर्वे जनरेट होनी है देन यू हैव टू यूज कंटूरिंग टाइप कंट्रोलिंग सिस्टम. कंट्रोलिंग टाइप कंट्रोल सिस्टम की रिक्वायरमेंट है. ठीक है, चलिए. सो इन कंट्रोलिंग सिस्टम इट ऑल्सो परमिट, इसमें आप पॉइंट टू पॉइंट को भी यूज कर सकते हो और एक्सियल कट दोनों को यूज कर सकते हो. ठीक है, इससे पहले दोनों सिस्टम है वो इस ऑपरेशन के थ्रू, इस एनसी कंट्रोल सिस्टम के थ्रू आप परफॉर्म करवा सकते हो अपने टूल को. सो दीज आर द सिंपली पॉइंट टू पॉइंट एंड एक्सिस कट ऑपरेशन भी इस एनसी सिस्टम पर, कंट्रोलिंग एनसी सिस्टम पे आप परफॉर्म कर सकते हो. मिलिंग टर्निंग ऑपरेशंस आर द कॉमन एग्जांपल ऑफ कंट्रोलिंग कंट्रोल. ठीक है, तो जब भी एक अगर आप कोई कर्व बना रहे हो, कर्वेचर सर्फेस बना रहे हो, साइड में कर्व दे रहे हो तो आपको एनसी कंट्रोल सिस्टम के जो कंट्रोलिंग सिस्टम कंट्रोलिंग एनसी कंट्रोल है उसकी रिक्वायरमेंट होगी. ठीक है, तो मिलिंग मशीन में इसका जनरली यूज करते हैं जब आप कंट्रोल बनाते हैं. अब ये क्लोज टॉलरेंस है, थोड़ा बताएगा किस तरीके से हम इस तरीके ये वाली लाइन बहुत इंपॉर्टेंट है. सो क्वेश्चन अराइजेस हाउ द कंट्रोलिंग मशीन ट्रेसेस इस टूल पाथ, कि जो कंट्रोलिंग मशीन होती है कंट्रोलिंग मशीन वो टूल के पाथ को किस तरीके से ट्रेस करती है जब वो एक स्पेसिफाइड प्रोफाइल पर मूव करती है. तो इसके लिए एक टेक्निक यूज करते हैं कंट्रोलिंग पाथ पर, कंट्रोलिंग पाथ बनाने के लिए, जिसको हम इंटरपोलेशन बोलते हैं. और इंटरपोलेशन क्या होती है, जब एक कर्व को हम बहुत सारे इनफाइनाइट नंबर ऑफ लाइन से कनेक्ट कर देते हैं बहुत छोटी छोटी जगह पर ब्रेक करके, तो वो आपका इंटरपोलेशन टेक्निक कहलाती है. आप लोगों ने मैथमेटिक्स में भी पढ़ा होगा, कर्व ट्रेसिंग पढ़ा होगा ना, उसमें बताया होगा किस तरीके से आप इसको जनरेट करते हैं. यस सर. हेलो, तो ये मैनुअली सर. हाँ बोलो सर. क्लास अभी स्टार्ट करी आपने, कितना टाइम हुआ सर? बस खत्म होने वाला है, दो मिनट है, यही लास्ट खत्म होने वाला है. हाँ. अरे सर पता ही नहीं चलती है, मैं देख रहा पता ही नहीं चला क्लास स्टार्ट हुई कि नहीं हुई. अभी रवि ने इनवाइट भेजा तब पता चला सर. वो तो तुरंत हो गई थी क्लास, उसके बाद दो बंदे रह गए सर. क्या कर सर, समझ में थोड़ा हो जाएगा, वो मैं भेज दूंगा तुझे.
राजस्थान सर से बात करते हैं तो वो भी कुछ कहते नहीं सर, वो कहते हैं अब क्या करें क्या करें। मतलब सर कोई है ना, मैं सर बोला सर कोई ऐसा ऑप्शन हो इसमें जैसे पता चल जाए सब लोगों को नोटिफिकेशन क्लास स्टार्ट हो गई। ठीक है, अगली अगली बार से मैं ग्रुप में मैसेज कर दिया करूंगा कि क्लास स्टार्ट हो गई। ठीक है, ओके हाँ सर पता। ठीक है सर, ठीक है ठीक है। तो स्ट्रेट लाइन अप्रोक्सीमेशन कर्व है, ये यूज करते हैं हम जब भी कैड ड्रॉइंग यूज करेंगे तो उसमें ये यूज होता है, स्ट्रेट लाइन अप्रोक्सीमेशन ऑफ ए कर्व। एक कर्व को हम बहुत सारी स्ट्रेट लाइन के थ्रू कनेक्ट करके बना सकते हैं, ये ऐसा कुछ टेक्निक है। ठीक है, इसका एक एग्जांपल दे देता हूँ। अगर एक कटर फॉर एग्जांपल, इफ ए कटर हैज टू ट्रेस अ पैराबोला, ए लार्ज नंबर ऑफ पॉइंट्स विल बी क्लोजली स्पेस एंड दोज सिंपली, इसमें कुछ नहीं है कि जैसे अगर आपको कोई कर्व बनाना है, ये कर्व बनाना है तो क्लोजली स्पेस पॉइंट्स बना लेंगे हम इनके थ्रू इसके आसपास, और उन पॉइंट्स को लाइन के थ्रू कनेक्ट कर देंगे हम इस तरीके से, इन लाइन के थ्रू कनेक्ट करेंगे तो वो लगभग उसके आसपास ही प्रोफाइल में बनेंगे। ठीक है, तो जो कंटूरिंग एनसी कंट्रोल सिस्टम जो होता है वो जनरली सर्कुलर, हेलिकल, पैराबोलिक कट, ये सारे सिस्टम देने के लिए हम जनरली यूज करते हैं। ठीक है, स्मूथ कर्व, स्मूथ कॉन्टिन्यूस कर्व बनाने के लिए वी यूज दिस सिस्टम। ठीक है, एनसी कंट्रोल सिस्टम। अब इसका सिंपली एक डायग्राम नीचे दिया गया है, आप यहां से आपको समझ में आ जाएगा। इसको मैं डिस्कस करता हूं, आपका टूल यहां पर है, यहां से यहां गया, यहां जाएगा। ठीक है, इसके बाद मशीनिंग करेगा। अब जैसे यहां तक जाएगा तो स्ट्रेट लाइन हो गया। अब क्या करेगा, योर टूल विल मूव अलोंग अ दिस पाथ। अब ये पाथ कैसा है, दिस पाथ इज अ कंटूर, कंटूर मतलब एक कर्वेचर है, और इसके लिए आपको एनसी कंट्रोल, एनसी कंटूरिंग कंट्रोल सिस्टम की रिक्वायरमेंट है। अगर आपकी मशीन के अंदर एनसी कंटूरिंग कंट्रोल सिस्टम नहीं लगाया है तो आप ये वाले कट नहीं बना सकते हैं। ठीक है, और इंटरपोलेशन एक टेक्निक होती है जिसको आप इसमें यूज करते हो। ओके, तो सिंपली ये डायग्राम बना देना है कि क्या करते हैं। ठीक है, ये चीजें आपको थोड़ी सी माइंड में रखनी है कि कंटूरिंग कंट्रोल सिस्टम है तो उसमें क्या क्या चीजें कंट्रोल करने की पड़ती है। अब ये सिंपली कुछ पॉइंट की फॉर्म में, अगर आप पॉइंट टू पॉइंट सिस्टम की बात कर रहे हैं, अगर हम पॉइंट, सो मैथमेटिकली अगर तीनों टाइप के कंट्रोल सिस्टम को हम डिफरेंशिएट करना चाहेंगे, ये इंपॉर्टेंट है, याद रखना, ये इंपॉर्टेंट है, आपको पढ़ना है मैथमेटिकली। चलो ये वाले क्लास, ये वाला बाद में करेंगे कि मैथमेटिकली अगर हमें तीनों टाइप के कंट्रोल सिस्टम को डिफरेंशिएट करना है तो कैसे करेंगे। ठीक है, डिफरेंशिएट द थ्री कंट्रोल, एनसी कंट्रोल सिस्टम डिपेंडिंग अपॉन द मोशन, तो वो आपको किस तरीके से डिफाइन करना है ये इम्पोर्टेंट है आपके लिए, ये हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ओके सर, ठीक है, आज के लिए इतना ही, थोड़ा ओवर हो रहा है। ओके सर, अटेंडेंस लास्ट वाली।